क्या आपको पता है हमें छींक क्यों आती है, और जब भी ये आती है तो आपका दिल एक सेकंड के लिए क्यों रुक जाता है? असल में हमारी नाक के अंदर जब कोई धूल या कचरा घुसता है तो दिमाग तुरंत सिग्नल भेजता है, अबे जल्दी खाली करो एरिया। भाई एक छींक की रफ्तार 160 किलोमीटर पर आवर से भी ज्यादा हो सकती है, मतलब फार्मूला 1 कार से भी तेज। इसलिए छींक को रोकने की कोशिश मत करना, नहीं तो नाक का इंजन फट सकता है। और दिल एक सेकंड के लिए इसलिए रुक जाता है क्योंकि छींकने पर हमारे सीने में प्रेशर बहुत ज्यादा बढ़ जाता है। तो बताओ कितने छींकने की कोशिश में अपना मुंह अजीब तरीका से बनाया है, कमेंट करो।